आप जानते हैं कि एक वीडियो को चलाने में कितनी एमबीपीएस इंटरनेट स्पीड होना चाहिए? एक वीडियो को चलाने में 20 एमबीपीएस तक की इंटरनेट स्पीड होना चाहिए। लेकिन कुछ इंटरनेट कंपनियां ज्यादा पैसे कमाने के लिए 100 एमबीपीएस से लेकर 1000 एमबीपीएस तक स्पीड देती है। भारत में करीब 6 करोड़ 50 लाख टावर है। अगर एक अंदाज लगाया जाए तो एक टावर से एक साल में 10 पक्षी भी मर जाए तो पूरे भारत में एक साल में 65 करोड़ पक्षी मारे जाते हैं, और यह एक बहुत बड़ी संख्या है। अगर यह फैक्ट आपको पसंद आए है तो सब्सक्राइब करें।